गाइस, मेरा नाम एक्शन नाइट है और आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने माउस को ठीक कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में सारी चीज़ें बताऊँगा, मतलब हर एक चीज़ मतलब जो ख़राब होती है, जैसे कि ये बटन या ये बटन या फिर स्क्रॉलिंग नहीं हो पा रही है या फिर स्कैनर काम नहीं कर रहा है, ये सब बताऊँगा इस वीडियो में, ठीक है। या फिर मतलब माउस ही मतलब दिखा नहीं रहा है। ओके, तो सबसे पहले क्या करना है, आपको इसके स्क्रू निकालने हैं। मेरे वाले इस मॉडल में एक ही स्क्रू है, आपके में और स्क्रू हो सकते हैं। अगर स्क्रू खोलने के बाद भी अगर माउस खुलता नहीं है तो ध्यान रखना, हो सकता है कि और भी स्क्रूज़ हो। ज़्यादातर स्क्रूज़ ऐसे चिट्स के नीचे छुपे हुए होते हैं या फिर इनके नीचे, पैड्स के नीचे। ठीक है, तो खोलते हैं पहले इसको। ठीक है, देखिए खुल रहा है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको ऐसे आराम से खोलना है। ध्यान से देखिए क्योंकि अटका होता है, तो इसको आराम से निकालिए। ओके, तो अब आपको क्या करना है, पहले मैं बताता हूँ। देखिए, पहले आपको ये चेक करना है कि इसके सारे कनेक्शंस ठीक है, मतलब ये कनेक्शंस सारी तारें जुड़ी हुई है। नहीं जुड़ी तो आप टीवी या फिर किसी हार्डवेयर की दुकान पे जाके इस पे वेल्डिंग वगैरह करवा सकते हैं। ओके, ठीक है, ये देख लेना एक बार टाइट है, अगर आपका माउस ऑन नहीं हो रहा है तो उस केस। ठीक है, अब अगली चीज़, इसके बटन्स वगैरह। ठीक है, अगर ये काम नहीं कर रहे हैं, रुकिए पहले मैं स्कैनर का बता देता हूँ। स्कैनर का इजी है, अगर स्कैनर काम नहीं कर रहा है इसको आराम से निकालिए। मेरा वाला लॉक है, देखता हूँ कैसे खोलते हैं इसको। ओके, बहुत टाइट लॉक। ओके, इसको आप साफ़ कर दीजिए, किसी सिल्क के कपड़े से साफ़ कर दीजिए। ठीक है, फूक मत मारना क्योंकि फिर ये काम बिल्कुल भी नहीं करे। ओके, और इसको भी साफ़ कर लेना सिल्क के कपड़े से। ध्यान रखना ये अटके ना इन कनेक्शंस में। ओके, इसको मैं वापस लगा लेता हूँ। ओके, ये लग गया है। अब मैं बताता हूँ कि ये बटन्स पे कैसे काम करना है। ओके, रुक। ओके, मैं क्या कह रहा था, हाँ, अब बटन का देखते हैं। बटन के लिए आपको इसको खोलना पड़ेगा, मैं खोल के दिखा देता हूँ। इसके लिए आपको ये दो चीज़ें चाहिए। ठीक है, हम कपड़े सिलने की सुई का यूज़ करते हैं, कोई भी पतली पिन का यूज़ कीजिए। ठीक है, मोस्टली हमारे राइट क्लिक ही ख़राब होता है, राइट या लेफ़्ट क्लिक ख़राब होता है हमारा मोस्टली। तो देखिए क्या करना है आपको, अगर दिख रहा है तो ये देखिए, ये यहाँ पे लॉक्ड है, इसको प्रेस करके ऊपर को उठाइए। देखिए खुल रहा है। दूसरी साइड से भी कीजिए, लेकिन इस डिज़ाइन में ऐसा है कि ये दूसरी साइड से होता नहीं है, तो मैं ऐसे ही खोल देता हूँ। वरना आप वैसे ही उसे ही यूज़ करना, मतलब खोलने की कोशिश करना, क्योंकि ये डैमेज कर सकता है।
ओके, खुल गया है। इसका ध्यान रखना, इस छोटी सी चीज़ का एक होना नहीं चाहिए, मेन चीज़ है, और इसके अंदर होगी। अगर आपका अभी ऐसे खुलता है जैसे मेरा भी खुला है, तो इसका ध्यान रखना, इसको ढूंढना पड़ेगा आपको, वरना इसके बिना आपका माउस काम नहीं करेगा। ओके, इसको हम वापस इसमें डालेंगे इसकी मदद से बाद में। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ये देखिए, रुकिए मैं, हाँ, मैं फ्लैश बंद करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन वीडियो के बीच में इसमें होता नहीं है। ओके, तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा। ठीक है, इसमें क्या होता है, ये दबाने पे बटन होता है क्लिक। ठीक है, तो इस साइड पे देखिएगा, ये देखिए कनेक्शन दिख रहा है। ठीक है, ये जब दबता है तो ये नीचे किसी चीज़ से टच हो रहा है, नीचे वायर मतलब कुछ मेटल का है, ये क्लिक होने पे उससे टच हो रहा है, तब क्लिक साउंड आ रही है। ओके, तो आपको क्या करना है, जिस चीज़ से ये टच हो रहा है उस चीज़ को आपने इससे रब करना है, इससे रब कीजिए, साफ हो जाए, फूक मार लीजिए एक बार। ओके, तो अब ये काम करेगा। ओके, ऐसे ही इसके साथ रोल वाले के साथ भी करना है, लेकिन उसमें एक और प्रॉब्लम होती है कई बार, स्क्रॉल वाले के साथ मतलब स्क्रॉल नहीं करता है। तो चलो अब इसको लगाते हैं। दूसरे बटन के साथ भी ऐसा ही करना है, अगर दूसरा बटन ख़राब है आपका तो इसको छोटी वाली साइड से पिक करना है और इसके अंदर डालना है। ये देखिए, इसमें रुकिए, सॉरी, बड़ी वाली साइड से पिक करना है, आई एम सॉरी। गाइस, वीडियो थोड़ी अटक रही थी क्योंकि स्टोरेज का कुछ प्रॉब्लम बता रहा था। ओके, तो मैं कंटिन्यू करता हूँ। ओके, हमने ये इसमें डाला, देखिए अटक गया है, उसको पुश करते हैं, ध्यान से पुश कीजिएगा, कई बार गलत हो जाता है। पुश करते हुए मतलब एक साइड से ऊपर, एक साइड से नीचे, उससे हो नहीं पाता है, जैसे कि अभी मेरे साथ भी हो गया। ओके, दोबारा डाल देते हैं। ओके, ये डल गया। ठीक है, अब इसको लगाने का तरीका देखिए, इसको उल्टा लगाना और साइड याद रखनी है, ये इसके अंदर आएगा, अंदर के साइड में। ओके, तो देखिए क्या करना आपको, इसको दबा के लॉक कर देना है। ये लग गया। ऐसे ही इन दोनों के साथ भी करना है, अगर इन दोनों में से कोई आपका ख़राब है, ये वाला स्क्रॉल का होता है। ठीक है, अगर ये करने के बाद भी आपका स्क्रॉल ठीक नहीं होता है, तो इसके मैकेनिज़्म में देखना कोई प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब इनमें से कोई चीज़ निकली भी हो। ये देखिए, ये चीज़ होनी चाहिए, अगर नहीं हुई तो दिक्कत हो सकती है। ये वैसे माउस के अंदर ही होंगे अगर निकले होंगे तो। ठीक है, मैं इनको जोड़ना सिखा देता हूँ। पहला पार्ट ऐसे में है। ओके, हमको क्या करना है, इसको जैसे इधर एक होल है, उस होल में इसकी एक पिन डालनी है, दूसरे वाले को
ये एक छोटा सा स्पेस होगा, इसमें ऐसे दबा के रखना है, दबा के रखिएगा थोड़ी देर। और इस स्क्रॉल में देखना एक साइड ऐसी होगी और एक साइड ऐसी होगी। तो क्या करना है, इसको दबा के इसमें ऐसे डाल देना है। यहाँ पे एक छेद होगा इसमें, ओके। डालने के बाद छोड़ सकते हैं आप, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये, ठीक है, इसको ऐसे आपको लगाना है। देखिए इसको ऐसे ही लगे रहने देना, क्योंकि आप जब इसमें ऐसे इसमें फिट करेंगे तभी अपने आप लग जाएगा, ओके। तो इसको लगाने के लिए पहले हम कवर लगाना पड़ेगा। इसको मैं रख देता हूँ ऐसे। इसको फिट कर लिया। वायर का ध्यान रखना, टूटनी नहीं चाहिए। वो रीवायरिंग करते हुए जहाँ पे बैंड्स है उन्हीं बैंड्स को दोबारा यूज़ करिए, कोई अलग से बैंड्स बनाना, ओके। इसको अच्छी तरह अंदर पुश कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे एक लॉक है जिससे माउस लॉक होगा वापस बंद होते समय। क्या करना है, ओके, इसको लगा लिया। एक्चुअली कोई आवाज़ मार रहा था तो मैंने एडिट कर दिया, अगर आपको लगे क्यों कट हो रहा है। ओके, तो क्या करना है, इस साइड में लेफ़्ट साइड में ये लगाना है आपको, ओके। इसको प्रेस कीजिए, थोड़ा ऊपर लीजिए क्योंकि ये लगानी है, ओके। अब लग गया, देखिए ये लगाते ही यहाँ पे लॉक हो जाएगा। इन दो के साथ काम कर रहा है, ओके। ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है। और स्कैनर को हमने कर ही दिया, मतलब साफ वगैरह कर देना अगर ख़राब हो तो। स्मूथ कपड़े से करना है, रफ कपड़े से मत करना साफ, ओके। तो अब इसको लॉक करते हैं। ओके, ये लॉक हो गया है। अब वापस करना, स्क्रू वापस लगा देना। रेडी टू यूज़। एक चीज़ और चेक कर लेना, ये माउस की वायर ये कहीं से कटी नहीं होनी चाहिए। कटिए तो काट के कहीं से रिपेयर कर सकते हैं, मतलब समझ ही गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तार को तार से जोड़ देना वापस उसी कलर की तार से जो अंदर से निकले, ओके। प्लस ये अगर गंदा हो या फिर इसमें कुछ अटका हो तो उसको साफ़ कर देना। पिन यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर के स्लॉट्स को साफ़ करने के लिए। इससे इसको रब कीजिए और ये साफ़ हो जाएगा, ओके। अब ये हो